हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको आयुर्वेदिक के पेशे से कार्डियक अस्थमा के बारे में बताने जा रही हूँ। कार्डियक अस्थमा में होता क्या है, जब कुछ लोग बैठे भी रहते हैं तब भी सांस फूलने लगती है, सांस में से साई साई की आवाज़ आने लगती है सांस लेते हैं तो, और जब चलते हैं तब भी सांस फूलने लगती है, और सीढ़ियाँ चढ़ना तो उन लोगों के लिए बहुत टफ हो जाता है। मैं आयुर्वेदिक के पेशे उपचार प्रशिक्षण के हल्द्वानी नैनीताल डिस्ट्रिक्ट से बोल रही हूँ। इसके अलावा जो भी प्रॉब्लम है तो आप डायरेक्ट सेंटर विजिट कर सकते हैं, बाकी लोग ऑनलाइन कंसल्ट कर सकते हैं जो हल्द्वानी से बाहर के लोग हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अब जो मैं कार्डियक अस्थमा का बताने जा रही हूँ, इसमें क्या होता है, जो लोगों को लगातार खांसी कफ की प्रॉब्लम बनी रहती है, साथ में उनकी हार्ट में प्रॉब्लम होती है, लेफ्ट वेंट्रिकल हार्ट अगर उनका वीक हो चुका होता है, सही तरीके से काम नहीं करता है, उन लोगों को कार्डियक अस्थमा होने लगता है। जो कुछ लंबे टाइम तक मेडिसिन खाते रहते हैं तो हर मेडिसिन पे लिखा होता है कि ये एक टाइम बाद इनके कुछ अलग अलग साइड इफ़ेक्ट होते हैं, तो उसी से रिलेटेड कोई ऐसी मेडिसिन खाई जाती है जिसकी वजह से फिर ये कार्डियक अस्थमा स्टार्ट हो जाता है। अब इसमें क्या होता है, लोगों के पैरों के पास जो हार्ट पेशेंट होते हैं, जो एंकल का एरिया होता है, बहुत स्वेलिंग कर जाती है, तो लोग थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं कि किडनी रिलेटेड है या हार्ट रिलेटेड है। किडनी रिलेटेड तो है, साथ में हार्ट को नहीं भूलना चाहिए क्योंकि ये हार्ट के साथ भी है ये। अब ये भी रीज़न होता है, रात को बार बार यूरिन को जाना, जल्दी जल्दी जाते रहना, सही से नींद ना आना, और जो हार्ट बीट होती है वो कभी कभी बहुत तेज़ चलने लगती है, यानी हार्ट रेट बहुत तेज़ होता है, और बीपी कभी कभी नीचे चले जाता है या कभी ऊपर चले जाता है। तो ये सब चीज़ें होती हैं, और कभी कभी इतनी तेज़ पसीना भी आ जाता है, लोगों को घबराहट भी हो जाती है, सही से नींद भी नहीं आती है, तो ये सब चीज़ें होने लगती है। और फिर क्या होता है, वो इन्हेलर लेने लगते हैं, जैसे अस्थमा वाला को दिया जाता है, क्योंकि ये अस्थमा भी 5 तरीके का होता है। ये कार्डियक होता है यानी हार्ट वाला होता है, जिसमें हार्ट की फंक्शनिंग वीक हो चुकी होती है। हार्ट की फंक्शनिंग वीक होने की वजह से प्रॉपर तरीके से जो रेस्पिरेशन होना चाहिए, जो ऑक्सीजन का सांस लेने का होता है पूरी बॉडी में फैलाव होना चाहिए, वो नहीं पहुंच पाता है, और क्या होता है, ये सब प्रॉब्लम होने लगती है। अब ये और सीने में टाइटपन होने लगता है, हार्ट के पास दर्द होने लगता है, तो ये सब चीज़ें होती हैं। तो इसका भी आयुर्वेदिक के पेशेंट में ट्रीटमेंट पॉसिबल है, नेचुरल है, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ज़रूरत होगी आपको डॉक्टर टेप की, पेपर टेप की, किसी मेडिकल या सर्जिकल की शॉप से ले लीजिएगा। 1/2 इंची का टेप है, स्किन फ्रेंडली टेप है, कोई और सा टेप नहीं यूज़ करेगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब जो मैं बताने जा रही हूँ, इन पॉइंट को लगाने के लिए जिन्होंने कोर्स करा वो नहीं है पता है कि आयुर्वेदिक के पेशे में यूज़ होती है बियल मैग्नेट, जो एक तरफ से येलो होती है और एक तरफ से वाइट होती है। टोन सीरियर का काम करती है, प्लस माइनस एनर्जी होती है, नॉर्थ पोल साउथ पोल। ये बियल मैग्नेट ह्यूमन बॉडी के पेशे पॉइंट को स्टिमुलेट करने के लिए, बैलेंस करने के लिए बनाई गई। इनका काम वही होता है कि इसमें पावर होती दी गई जो ह्यूमन बॉडी के पेशे पॉइंट को स्टिमुलेट कर सके, बैलेंस कर सके। अब जिनके पास मैग्नेट नहीं है, ये जब तक अरेंजमेंट कर रहे हैं, तो उनके लिए सॉल्यूशन ये है कि हर घर में मिल जाता है मेथी दाना। मेथी दाना फेनिग्रीड सीड्स कहलाती है, ये खाया जाता है, ये वही दाना है, इनका काम होता है प्रेशराइज करना। बियल मैग्नेट आपकी लाइफ टाइम रीयूजेबल होती है, मेथी दाना आपका 1 टाइम यूज़ होता है। इसको लगने के बाद अगर पानी में भीग जाता है 2-3 बार तो इसको हटा दीजिए, फिर नया मेथी दाना लगा लीजिए, और डेली मेथी दाना नया लगाना पड़ता है। बियल मैग्नेट आपकी लाइफ टाइम रीयूजेबल होती है। अब जो मैं पॉइंट बताने जा रही हूँ वो TCM का बताने जा रही हूँ। TCM भी आयुर्वेदिक के पेशे का ही पार्ट है। TCM जिन्होंने पढ़ी है वो लोग तो समझ जाएंगे, बाकी लोग लोकेशन देख करके पॉइंट लगा लीजिएगा। TCM बियल मेडिन का चार्ट आपको ऑनलाइन गूगल सर्च करने पर इजीली मिल जाएगा। TCM बियल मेडिन के अकॉर्डिंग पॉइंट हाथ में आते हैं, बायोलेटरल आगे पीछे, डिजीज़ के अकॉर्डिंग और सिम्टम प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा हो सकते हैं। हर किसी की प्रॉब्लम अलग अलग होती है। ठीक है फ्रेंड्स, अब जो ये पॉइंट मैं बताने जा रही हूँ, इन पॉइंट पे ध्यान रखिएगा, कलर नहीं लगाइएगा, या तो बियल मैग्नेट लगाइए या फिर मेथी दाना लगाइए, इनमें से दोनों में से एक चीज़ लगा लीजिए। जो चीज़ आपके पास अवेलेबल है, मेथी दाना या बियल मैग्नेट। अब पॉइंट की लोकेशन समझिएगा, मैं लोकेशन बता रही हूँ। ये देखिए हमारी इंडेक्स फिंगर है, इंडेक्स फिंगर में सेंटर में जो मेरिडियन चलती है, ये पेरिकार्डियम की चलती है मिड में। तो अपर जॉइंट से जैसे थोड़ा सा मिडिल जॉइंट की तरफ मूव कर देंगे सेंटर में, तो ये पॉइंट आ जाता है P6। और जो इसी इंडेक्स फिंगर में मिडिल फिंगर की तरफ जो मेरिडियन चलती है वो हार्ट की चलती है। ठीक है, अब एक होता है पॉइंट अपर जॉइंट पे, उससे आगे एक पॉइंट छोड़िएगा, फिर एक पॉइंट और आगे आएगा, तो ये हार्ट का 5th पॉइंट है, H5। ठीक है, ये P6 है, ये H5 है। फिर देखिए दूसरा पॉइंट, रिंग फिंगर मिडिल फिंगर से सीधी एक लाइन रिस्ट के मिड तक चलेंगे, तो ये पॉइंट आ जाता है यहाँ पे CV का 6, कंसेप्शनल वेसल का 6 पॉइंट है।
अब इसी मेरिडियन को ये जो रिस्ट के मिड तक चलती है तो ये यहाँ से टर्न कर देती है थंब के बेस में। जब ये थंब के बेस में टर्न करती है तो यहाँ पे पॉइंट इधर को मूव कर जाता है, इसको कहता है CV का 17। यहाँ पे CV का 17 ऐसे देख लीजिएगा। साथ ही साथ यहाँ से देखिएगा ये जो हमारे इंडेक्स फिंगर का किनारा है इसी किनारे से यहाँ से टच होनी चाहिए, ठीक है। अब ये एक पॉइंट हमारे बैक ऑफ हैंड आएगा। यहाँ पे देखिए थंब का लोअर बेस में जो ये बोन थोड़ा सा गोल गोल हिस्सा होता है इंडेक्स फिंगर की तरफ वाला है, तो इसी पे मेरिडियन चलती है यूरिनरी ब्लैडर की। तो देखिए जिस पेशेंट के लगा रहे हैं जिसको प्रॉब्लम है तो उनकी 3 उंगलियों को एक साथ जोड़ लीजिएगा और फिर यहाँ पे जो बोन का लोअर बेस है यहाँ पे रखिएगा। जैसे ही रखेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे ये पॉइंट 3 उंगलियों का मेजरमेंट आ जाता है, तो ये आ जाता है UB का 15, यूरिनरी ब्लैडर का 15 पॉइंट है। अब ये पॉइंट वो करना है टोन करने का तरीका ये रहेगा कि ब्यूअल मैग्नेट आपकी पेपर टेप में से दिखना चाहिए वाइट, और जो स्किन पे टच हो रहा है वो येलो टच होगा। तो मैं एक पॉइंट आपको अप्लाई करके दिखा दे रही हूँ। ये देखिए ये कर दिया है टोन, ठीक है। अब देखिए इस हाथ में मैंने कलर नहीं लगाया है, मार्क नहीं करा है, मैं इस हाथ में आपको मेथी दाने से अप्लाई करके दिखा रही हूँ। ये देखिए मेथी दाना लगा दिया, ये ब्यूअल मैग्नेट लगा दिया। अब चाहे आपकी पास जो चीज़ अवेलेबल है उसमें से वो चीज़ लगा लीजिए, या तो ब्यूअल मैग्नेट दोनों हाथों में लगा के टोन कर दीजिए, वाइट विजिबल दिख रहा है टेप में से। नहीं तो मेथी दाना लगाएंगे तो पहली बार लगाते हैं तो एक एक पॉइंट को इस तरह से 5 बार प्रेशराइज करके छोड़ दीजिएगा, और जब भी टाइम मिले मेथी दाने वाले को प्रेशराइज करिएगा, ब्यूअल मैग्नेट को प्रेशराइज नहीं करा जाता, इस बात का ध्यान रखिएगा। 10 से 12 घंटे लगा के रखिए और डेली लगाइए। इसके अलावा जो भी डायग्नोस हुआ है, जो भी आपकी मेडिकल रिपोर्ट हुई है उसके हिसाब से अगर कुछ और भी प्रॉब्लम आई है, हार्ट में कौन से वॉल में, कौन से आर्टरीज वेन्स किस जगह या कौन से चैम्बर में प्रॉब्लम आई है, तो उसके हिसाब से पॉइंट अलग से ऐड ऑन करे जाएंगे। ये सिर्फ ओनली कार्डियक अस्थमा को रिलीफ करने का पॉइंट है, ताकि आपकी जो सांस लेने की प्रॉब्लम हो रही है उसके साथ साथ उसको ठीक कर सके, और साथ में चेस्ट में जो टाइटपन हो रहा है वो भी उसको खोल देगा। क्योंकि अगर आपके सीने में भारीपन और कसाव बना रहेगा तो फिर आपके हार्ट को सही से प्रॉपर ब्लड सर्कुलेशन नहीं हो पाएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेगा, सब्सक्राइब करेगा, लाइक करेगा, ताकि लोगों को पता चल जाए आयुर्वेद के पेशे सभी तरह की डिजीज़ को ट्रीट कर देते हैं, क्यों कर देते हैं, रूट कॉज को ठीक कर देते हैं। फ्यूचर में दवा प्रॉब्लम नहीं आती, बस लाइफ स्टाइल को ठीक रखना था। बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा। जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँगी तो आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिल जाएगा। लाइक करना ना भूलिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। थैंक यू, टेक केयर ऑफ योर हेल्थ। और इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू वेरी मच। सी यू नेक्स्ट टाइम।